Good morning student, welcome to TSN school. Now I am start read chapter 8 sound of SH. Chapter 8 sound of SH. SH pronounced in Hindi sure. SH pronounced in Hindi sure. Okay, read कीजिए SHOES shoes. SHOES shoes. अब मैंने SH को यहाँ क्या रीड किया, क्या पढ़ा, श. ओके, नेक्स्ट SHIRT शर्ट. SHIRT शर्ट. शर्ट. ओके, नेक्स्ट SHOP शॉप. SHOP शॉप. नेक्स्ट DISH डिश. DIDSH शॉप. तो DISH dish. ओके, FISH fish. FISH fish. क्या बोल रहे हो, SH को शॉप. ओके, SHIP ship. SHIP ship. नेक्स्ट नीचे वाले वर्ड्स रीडिंग करेंगे. WISH wish. WISH wish. नेक्स्ट SHOP soap. SHOP shop. PUSH push. SHAPE shape. FISH fish. SHOK soap. BUSH bush. SHADE shape. Next line DISH dish. SHOT short. BRUSH brush. SHAKE shake. Next MESH mesh. SHUT shut. CRUSH crush. SHAVE shake. ठीक है, इस तरह से अब भी घर पे रीडिंग करेंगे. अब अपना पेज टर्न कीजिए. टर्न योर पेज एंड नेक्स्ट पेज में आपको दिया है वर्कशीट. इसी की ऐसे साउंड की वर्कशीट दी है. इसमें एनसर्कल द करेक्ट नेम ऑफ द पिक्चर. जो ये पिक्चर्स दिए हैं, 4 पिक्चर्स दिए हैं, इनके जो करेक्ट नेम है वो इनमें से आपको सेलेक्ट करके उसको सर्कल करना है. ठीक है, जैसे ये क्या है, शिप. क्या है ये, शिप. अब शिप कहाँ लिखा है, यहाँ पर. SHIP शिप को आप क्या करेंगे, सर्कल बनाएंगे. नेक्स्ट व्हाट इज दिस, शूज. शूज वर्ड कहाँ लिखा है, यहाँ पर. तो हम SHOES शूज को सर्कल करेंगे. नेक्स्ट व्हाट इज दिस, शर्ट. शर्ट इन जो वर्ड्स में कहाँ लिखा है, ये लास्ट में. तो SHIRT शर्ट को हम सर्कल करेंगे. ठीक है, नेक्स्ट है फिश. ये जो फिश लिखा है यहाँ पे वर्ड FISH फिश वर्ड, इसे हम सर्कल करेंगे. ठीक है, नेक्स्ट एक्टिविटी है रीअरेंज द जंबल वर्ड करेक्टली. ठीक है, ये आपको जंबल वर्ड दिए हैं दोनों साइड. इन्हें आपको रीअरेंज करके, इनकी स्पेलिंग को करेक्ट करके, रीअरेंज करके इन फिल इन द ब्लैंक के खाली जो ये कॉलम दिए है उसे उसमें आपको फिल करना है. ठीक है, जैसे फर्स्ट है SHAEE शेल. नेक्स्ट सेकंड बनेगा SHORT शॉर्ट. आपको यहाँ पे करेक्ट स्पेलिंग को लिखनी है. नेक्स्ट SHOOT शूट. नेक्स्ट SHOCK शॉप. नेक्स्ट है WASH वॉश. नेक्स्ट लाइन में ये स्पेलिंग दी है SHFI. अब ये स्पेलिंग को करेक्ट करके क्या लिखेंगे, पहले FI आगे आएगा, उसके बाद ये वर्ड आएगा FISH. क्या बन गया ये, फिश. नेक्स्ट MESH मैश. नेक्स्ट SHOT शोट. SHAPE शेप. और लास्ट वर्ड है SHINE शाइन. ओके, इस तरह से आप ऐसे साउंड को भी रीडिंग करेंगे और ये एक्सरसाइज को आप
कंप्लीट करेंगे। थैंक यू।